दोस्तों ये लड़की इस लड़के को खाना खिलाती है और ये लड़का भागता हुआ आता है, खाने में हाथ मार के नीचे गिरा देता है। फिर ये लड़का गुस्से में उठता है, इसे अच्छा बुरा कहने लगता है, मगर उस लड़के को पता कहाँ है जो लड़के ने करा वो ठीक करा। वो आगे देखने से पहले इस लड़के के साथ जो हुआ उससे पहले जो अपनी माँ से प्यार करता है वो हमारी वीडियो को लाइक करे, चैनल को सब्सक्राइब करे, कमेंट में माई लव जरूर लिखे। ये लड़का देख लेता है इस लड़की को खाने में जहर मिलाता हुआ और ये लड़का उस लड़के को सारी सच्चाई बता देता है और ये लड़का इस लड़के से माफी मांग